हेलो गाइस, कैसे आप सब? वेलकम बैक टू माय वीडियो में। तो गाइस आज मैं आपके लिए एक अच्छा सा गेमिंग पीसी सजेस्ट कर रहा हूँ। तो गाइस मैंने आपके लिए एक अच्छा सा गेमिंग पीसी सजेस्ट करने के लिए आपके लिए सारी करता हूँ। मेरी पिछली वीडियो भी देख लेना, उसे मैंने यूट्यूब पर अपलोड कर दिया है। तो गाइस आज मैं सिर्फ बहुत कम पैसे के अंदर आपको एक बढ़िया सा गेमिंग पीसी बना के दूँगा, जिसके अंदर हम एक Ryzen 5 का प्रोसेसर रखेंगे। तो गाइस इस प्रोसेसर को देख के आपकी भी आंखें चांद चांद रह जाएंगी, क्योंकि ये प्रोसेसर बहुत अच्छा प्रोसेसर है। तो गाइस अभी मैं वो प्रोसेसर आजमाता हूँ। तो गाइस आपने पढ़े लो अपनी नज़रों से, ये प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है, तो आप इस प्रोसेसर को यूज़ कर सकते हैं। पर गाइस मैं इस प्रोसेसर को यूज़ नहीं करूँगा। पर अगर आपको 20,000 के अंदर एक गेमिंग पीसी बिल्ड करना है, तब मैं सजेस्ट करूँगा जौन सा प्रोसेसर मैंने आपको ये लिख के दिया है, यही आपको यूज़ करना है। तो गाइस चलो अब हम अपना प्रोसेसर को यूज़ करके दिखाते हैं। तो गाइस हम लोग अपना प्रोसेसर को यूज़ करने के लिए सस्ता सा प्रोसेसर लेंगे, क्योंकि हमारा बजट काफ़ी कम रहने वाला है। क्योंकि आप लोगों के कम बजट में अच्छा परफॉर्मेंस वाला पीसी काट के देंगे। तो गाइस हमें कोई सा भी अच्छा प्रोसेसर नहीं मिला है कम बजट में, सारे हाई रिकमेंड है। तो गाइस अभी हम थोड़े से दिमाग लगा कर प्रोसेसर छांटते हैं। तो गाइस हम फिर से वहीं पे आ चुके हैं जौन से हमने शुरुआत करी थी, क्योंकि गाइस मुझे सस्ते में कोई भी अच्छा प्रोसेसर नहीं मिल रहा है। तो गाइस यहाँ पे मुझे एक प्रोसेसर मिला है जिसके अंदर AMD का मेगा ग्राफिक्स है। तो गाइस ये प्रोसेसर मैं आपको दिखा देता हूँ, जौन सा 4 कोर थ्रेड पर बेस और ये 6 MB का प्रोसेसर है, और इसके अंदर रेडियंस का वेगा 8 ग्राफिक्स मिलता है। AMD 4 सॉकेट्स को सपोर्ट करता है। Ryzen 3 का प्रोसेसर है ये। तो गाइस अगर आपको इससे बहुत कम बजट में पीसी बिल्ड करना है, तब मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप पीसी की तरफ जाना। तो गाइस मेरा बजट तो कम है, पर मैं अच्छा पीसी बिल्ड करूँगा आप लोगों के लिए। तो गाइस ये पीसी मैं फ्यूचर में भी शायद बिल्ड करूँगा, अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करते रहें। तो गाइस महादेव का नाम लेके सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिएगा, और हम लोग अपनी प्रोसेसर को सजमाते हैं। तो हम यहाँ Ryzen 3 का ही प्रोसेसर यहाँ पे सजेस्ट करते हैं। तो गाइस सॉरी मुझे इतनी लंबी वीडियो लाने के लिए, इसलिए आपको बोरिंग हो रहा है, इसलिए आप वीडियो को थोड़ा सा स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत लंबी वीडियो होने वाली है। क्योंकि इसमें हम आपको सारे प्रोसेसर वगैरह को डिस्कस करेंगे हैं। तो गाइस हम लोग अपने प्रोसेसर को सजेस्ट करते हैं। तो हम यहाँ पे एक अच्छा सा प्रोसेसर ले रहे हैं 7,000 के बजट के अंदर। तो गाइस हम यहाँ पे एक अच्छा सा प्रोसेसर दिखा देते हैं आप लोगों को। तो गाइस ये Ryzen 3G का है प्रोसेसर। इसके अंदर 4 कोर 8 थ्रेड देखने को मिल जाते हैं, और ये काफ़ी सस्ता भी आ जाता है, इसलिए मैं इसे ही बाय करूँगा। क्योंकि आप लोगों को मैं सजेस्ट कर रहा हूँ, जिन लोगों को पीसी बिल्ड करना नहीं आता है वो मेरी वीडियो को देख सकते हैं। तो गाइस चलो इसके लिए हम मदरबोर्ड भी लेंगे, जो सा हम AM4 सॉकेट वाला लेंगे। तो गाइस हमने यहाँ पे अभी सजमा दिया है AM4 सॉकेट मदरबोर्ड। तो गाइस यहाँ पे काफ़ी सारे मदरबोर्ड आ चुके हैं। तो हम यहाँ पे एक मदरबोर्ड को सिलेक्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम सारे मदरबोर्ड को चेक कर लेते हैं। तो गाइस अभी मैंने लगभग सारे मदरबोर्ड्स को चेक कर लिया है, और यहाँ पे मैं ये वाला मदरबोर्ड बाय करूँगा, जौन सा मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो गाइस मैं ये वाला मदरबोर्ड को बाय करूँगा, पर मेरे को ये मदरबोर्ड कुछ खास नहीं लग रहा है, इसलिए मैं दूसरा मदरबोर्ड बाय करूँगा। आप चाहें तो कोई अच्छा सा मदरबोर्ड भी बाय कर सकते हैं, पर मेरा बजट कम है, इसलिए मैं कम बजट में ही अच्छा मदरबोर्ड को बाय करूँगा। तो गाइस मैं बस 2 रैम वाला मदरबोर्ड ही बाय करूँगा, क्योंकि मेरा बजट कम है। आप चाहें तो 4 GB स्टिक वाला रैम का भी आप मदरबोर्ड यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका बजट लिमिटेड है तो आप सजेशन करूँगा आप 2 स्टिक वाला रैम का ही मदरबोर्ड सेलेक्ट करें। तो यहाँ पे मैं एक सिंगल GB DDR4 वाली स्टिक यूज़ करूँगा, रैम की 16 GB की। तो देखो गाइस 16 GB की हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं ताकि फ्यूचर में आपको अपग्रेड ना करना पड़े। तो गाइस यहाँ पे मैं अभी अच्छी सी रैम स्टिक मिल चुकी है, और मैं इसी रैम स्टिक को बाय करने वाला हूँ। तो गाइस अभी हम थोड़ी सी और भी रैम स्टिक्स को देख लेते हैं। तो गाइस हम एक काम करते हैं, इसे ही बाय कर लेते हैं। वैसे भी इतना ज़्यादा टाइम नहीं है।
तो गाइस ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी पर आपको पीसी के बारे में सारी जानकारी मिल जाएगी। तो गाइस हम लोग यहाँ पे अभी SSD को यूज़ करेंगे, जो सी हम करेंगे NVMe AM.2 250 GB की SSD है और ये हम कम बजट में अच्छी SSD बाय करेंगे, इसलिए हम लोग ये वाली SSD बाय करेंगे जो उनसी जेब्रोनिक्स की तरफ से आती है और ये Gen 3 की है, इसलिए आपको अच्छी खासी रीडिंग स्पीड दे देगी और ये 1900 की स्पीड MS की स्पीड को सपोर्ट करती है। इसका मतलब ये अच्छी खासी आपकी फ़ाइल ट्रांसफर कर देगी। ऑफिस वर्क के लिए आपके लिए पीसी बिल्कुल सही है। हल्की फुल्की गेमिंग भी आप कर सकते हैं, जैसे कि माइनक्राफ्ट हो गया या फिर कोई और गेम खेल सकते हैं। तो गाइज़ हम लोग यहाँ पर कैबिनेट भी सिलेक्ट करते हैं, तो गाइज़ मैं कैबिनेट विद SMPS के साथ लूँगा। तो गाइज़ यहाँ पर काफ़ी सारे कैबिनेट्स आ रहे हैं पर ये काफ़ी महंगे हैं। तो गाइज़ मेरे को समझ में नहीं आ रहा है कि ये इतने महंगे क्यों हैं। तो गाइज़ मैं एक बार चेक करके देखता हूँ उनके अंदर विथ MPS भी लगी हुई है क्या, जो इतने महंगे हैं भाई। तो गाइज़ चलो अभी हम थोड़ा सा नीचे चल के देख लेते हैं। तो गाइज़ मेरे को अभी लग नहीं रहा है इनके अंदर MPS लगी है, तो हम फिर से एक बार सर्च मारते हैं, पावर सप्लाई लिख के देखते हैं। तो गाइज़ अभी भी ये महंगे ही आ रहे हैं। तो गाइज़ यहाँ पे हम लोग कुछ और सर्च मारेंगे। तो हम यहाँ पे हमने फिर से सर्च मार दिया है, तो यहाँ पे अभी भी महंगे आ रहे हैं और कुछ सस्ते आ रहे हैं। तो गाइज़ एक बार चेक करके देख लेते हैं कि इनके अंदर MPS है भी या नहीं। तो गाइज़ एक बार हमने कैबिनेट को सेलेक्ट करा है। तो गाइज़ इसके अंदर पावर सप्लाई है पर ये 450 वाट की पावर सप्लाई है सिर्फ, जो कि इनफ नहीं है। तो हम लोग फिर से चेक करते हैं। तो यहाँ पे हमें 400 वाट की पावर सप्लाई देखने को मिल रही है इस पीसी के कैबिनेट के अंदर। तो गाइज़ ये बिल्कुल भी इनाफ पावर सप्लाई नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा कम पावर सप्लाई है। इसमें शायद आपका ढंग से चल भी नहीं पाएगा, इसलिए आपको मिनिमम 50 वाट की पावर सप्लाई यूज़ ही करनी है तो करनी है। तो मेरा बजट कम है, इसलिए मैं कम बजट की यूज़ करूँगा। तो मुझे कोई भी विथ MPS वाली पावर सप्लाई नहीं मिल रही है गाइज़। तो गाइज़ एक बार मैं अच्छे से चेक कर लेता हूँ। तो गाइज़ मैंने एक और कैबिनेट को सेलेक्ट करा है पर इसके अंदर भी कोई पावर सप्लाई नहीं है। तो गाइज़ हम लोग अभी कुछ भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी महंगा है, इसलिए हम लोग कैबिनेट और पावर सप्लाई अलग ही लेंगे। तो गाइज़ चलो हम यहाँ पे 450 वाट की पावर सप्लाई मारते हैं सर्च। तो गाइज़ चलो हम लोग हम लोग अभी पावर सप्लाई को कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे को अभी एक सस्ती सी पावर सप्लाई तो दिख रही है, जो उनसी 454 वाट की है, जो उनसी काफ़ी ना हो गए और ये 80+ बॉन्ड सर्टिफिकेट भी है। तो ये आपका पीसी को जल्दी, अगर आपको ग्राफिक कार्ड भी अपेयर करना है अपने पीसी में, तब आप काफ़ी इजीली कर सकते हैं। तो गाइज़ हमारा पूरा गेम पीसी बना है, तो हम लोग थोड़ा सा कम बजट में कर लेते हैं, क्योंकि हमें सिर्फ 20,000 के अंदर एक गेमिंग पीसी चाहिए। तो गाइज़ मैंने यहाँ पे एक और पावर सप्लाई दिख गई है, पर हम थोड़े से और पावर सप्लाई को देख लेते हैं। तो गाइज़ अभी यहाँ पे मुझे कोई भी अच्छी सी पावर सप्लाई नहीं दिख रही है, सारी चीप क्वालिटी की है और जो सी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की है वो इतनी ही महंगी है। तो गाइज़ एक बार मैं थोड़ी बहुत पावर सप्लाई को यूज़ देख लेता हूँ। तो गाइज़ ये पावर सप्लाई मेरे को अच्छी तो लग रही है पर ये महंगी है, तो थोड़ा सा नीचे चलते हैं। तो गाइज़ हमें एक और पावर सप्लाई मिली है। तो गाइज़ जब भी आप अपना पीसी बिल्ड करें या ग्राफिक कार्ड के साथ, तब इस पावर सप्लाई को भूल के भी मत लगाना है, जो सी मैंने दिखाई है आपको, क्योंकि ये पावर सप्लाई काफ़ी अच्छी है या अच्छी नहीं है। अगर आपको ऐसी गेमिंग ऐसी करनी है, इसके ऊपर आपको कोई भी 80+ बॉन्ड सर्टिफिकेट नहीं मिलता है। हम अपनी नेक्स्ट पावर सप्लाई की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइज़ हमें सस्ते में पावर सप्लाई चाहिए और ये हमारी काफ़ी बड़ी गलती हो रही है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा महंगी पावर सप्लाई को मेरे को रिकमेंड कर रहा है और मुझे कोई भी सस्ती सी पावर सप्लाई नहीं दिख रही है। तो जो सी सस्ती दिख रही है, मैं इतनी अच्छी पावर सप्लाई नहीं है। तो गाइज़ हम लोग क्या करें, मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो गाइज़ अभी हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा महंगी पावर सप्लाई बता रहे हैं। तो गाइज़ अभी हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं, इसलिए हम पावर सप्लाई सर्च मारते हैं नॉर्मल सी।
तो गाइस चलो हम लोग नॉर्मल से पावर सप्लाई सर्च मार चुके हैं और ये 2 घंटे बाद हमारा ये आखिरकार खुल ही चुका है। तो हमने सिर्फ यहाँ पे पावर सप्लाई लिखा और यहाँ का पैसा सस्ती से पावर सप्लाई आ रही है और ये बिल्कुल भी अच्छी पावर सप्लाई नहीं है और हमें कम पैसे में करना है, इसलिए हमें ये पावर सप्लाई बाय कर लेने चाहिए शायद से। तो गाइस ये 400 वाट की है बस और ये महंगी भी है, तो हम लोग इसे बाय नहीं करेंगे। तो गाइस अभी हम फिर से अपने पुराने पेज पे आ चुके हैं और यहाँ पे हम ये वाली पावर सप्लाई को बाय करेंगे। तो टोटल पीसी का कॉस्ट हमारा इतना हो रहा है। तो गाइस अगर आपको ये पीसी चाहिए तो आप मेरे बताए हुए एक्सपेक्ट्स को फॉलो कर सकते हैं और आप इससे भी सस्ती मिलते हैं। नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।